वेलकम अगेन इन माय यूट्यूब चैनल विद मी। आइए मैं बताने जा रहा हूँ आज का जो साउंड है वो है साउंड ऑफ ओ लेटर। पिछली बार की वीडियो में जो बनाया गया था उसमें ए, ई, आई वोवल लेटर का हो गया था डिफरेंट डिफरेंट साउंड। आज जो बताने जा रहा हूँ इसमें है साउंड ऑफ ओ। साउंड ऑफ ओ मीन्स ये ओ साउंड है वर्ड में। ओ तो आप बोल ही लेते हो, लेकिन ओ जब किसी वर्ड में किसी शब्दों में ऐड किया था तो उसका साउंड डिफरेंट डिफरेंट हो जाता है। वो कौन कौन से डिफरेंट डिफरेंट साउंड है वो मैं आपको बताऊंगा। जैसे लाइक आप देखे होंगे कभी कभी अ की साउंड आती है, ओ को जब ऐड करेंगे अ, लाइक सन। इस तरह के वर्ड होंगे जिसमें जब ओ रहेगा तो सन की साउंड आएगी, सन सन। उसके बाद शॉर्ट ओ नहीं, शॉर्ट ओ, लाइक COD, caught, caught, not, pot, so on, etc. In such type of words, if have o like caught, hot, not, pot, low sound of o। और इसका लॉन्ग ओ कब होगा? लाइक मोड, नोड, नोट। Such kind of words have long sound of o. Mode, node, node, not, सॉरी नोट, गलत प्रोनाउंसिएशन हो गया, होता है ऐसा। आप भी पढ़ने की जब प्रैक्टिस करोगे तो आपको भी पढ़ते समय कंफ्यूज होगे कि नोट बोलूं कि नोट, मोड बोलूं कि मोड। लेकिन घबराना नहीं, डोंट नीड टू वरी। प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहेंगे, आपको लर्न होता जाएगा। क्योंकि मैं पहले भी बोला हूँ, अगर आपको वर्ड या लेटर बोलना आ गया तो अल्फाज और वर्ड भी बोलना आ जाएगा, और वर्ड बोलना आ गया तो आपको इंग्लिश स्पीकिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और कौन सा वर्ड है वो मैं आपको बताऊंगा। जैसे लॉन्ग ऊ की मात्रा, बड़ा ऊ की मात्रा, लाइक वुल्फ, वुल्फ, वुल्फ। और जब लॉन्ग ऊ की साउंड होगी जैसे रूट, शूट, एंड एक और है सून, जिसको हम कहते हैं गेट वेल सून, कमिंग सून। ऐसे वर्ड जब लगे होते हैं, कमिंग सून, गेट वेल सून, वो ऐसा वर्ड है सून, शूट, रूट एंड वुल्फ। और जो वर्ड है कभी कभी आपने देखा होगा जो ओ लेटर है वो कभी व का आवाज आता है, व का साउंड, लाइक कब, जैसे आपने बचपन में पढ़ा होगा नर्सरी एलकेजी में ओ एनी वन, ओ एनी वन। और किसी स्टोरी में आपने जरूर सुना होगा वंस अपॉन ए टाइम। ये वर्ड बहुत फेमस है, हर स्टोरी में सबसे पहले ये होता है वंस। तो इसका वंस, वन, द साउंड ऑफ विद वो, वो, वन, वंस। सो आज के लिए इतना ही। काफी वर्ड हैं, बहुत सारे हैं, बट जब तक आप पढ़ेंगे नहीं, आप प्रैक्टिस नहीं करेंगे, आप नहीं बोल पाएंगे। जो कि आपके, अगर आप अभी आज लर्न कर लेते हैं तो आने वाले समय में जो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा आगे चल के इंग्लिश स्पीकिंग पे होगा, जो मैं बताऊंगा। कोई भी जो पढ़ना, जो बहुत ज्यादा पढ़ा नहीं है, जो बहुत ज्यादा पढ़ा नहीं है वो भी इंग्लिश बोल सकता है, वो भी इंग्लिश बोल सकता है विद द हेल्प ऑफ साउंड ऑफ डिफरेंट वर्ड इन ए टू जेड, चाहे वॉबल हो चाहे कॉन्सोनेंट हो। बट जुड़े रहिए चैनल में, मैं कोशिश करता रहूंगा और अच्छे से अच्छा बनाऊं जिससे आपको और आसानी से समझ में आए। मुझे भी प्रॉब्लम होती है, क्या मैं ये सब याद करने में प्रॉब्लम नहीं हुई थी, बट मैं प्रैक्टिस कर करके मैं और अपना बढ़िया स्मूथ कर रहा हूँ, ताकि आने वाले समय में मैं इंग्लिश स्पीकिंग पे वीडियो बना सकूँ। आज भी देख लो मैं जो बोल रहा हूँ, मैं मुझे बोलने में दिक्कत हो रही है, बट ये प्रॉब्लम आपके रास्ते में कभी नहीं आएगी। प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट। ये बताता है कि आप प्रैक्टिस करें, अभ्यास करते रहेंगे तो कोई भी इंग्लिश वर्ड को पढ़ना भी सीख जाएंगे और पढ़ने के साथ बोलना भी जान जाएंगे। ओके, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।